increase. Oh, see, is it on? Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Thank you.
Yeah.
Very clearly it is explained that by coming in the association of a Vaishnava and hearing Bhagavata, hearing the glories, hearing the gungan of the Lord and his bhaktas, naishti prayesha, everything what is accumulated in your heart, all the nartas, is vanquished. Only by hearing the words of a Vaishnavas from their realization. And that's why it is said that bhakti bhavati naishtiki, that bhakti and every sentiment what is necessary will be a fact, that it will come in our heart by this process. Mm-hmm. That's the evidence of what someone is telling, what is the deal with Harikatha. We can maybe only chant the holy name. That is true. But still, let us say that dharma sunastitam pumsam vikshvaseta kata suyaha napayit atirati shramahe evai kevalam. That although we are chanting the holy names, maybe lifetime, but if this seva, every seva what we are doing, also nam seva, if it's not leading to Harikatha, and not only leading to Harikatha, to have taste to hear Harikatha, then Srimad Bhagavatam is saying, shama evi kevalam, it is a waste of time. So, by realizing this first, understanding this slokas, we have to realize that the main occupation and the most important occupation is to hear Harikatha. By doing this,
So many impressions will come in our heart, and so many teachings, so many siddhantas, so many tattva siddhanta, we will understand. Because if you read the Bhagavad Gita, if you read the Srimad Bhagavatam, most of the time we will get like a paravichar, like Srila Gauravinda Maharaj was telling this. The aparavichar means the alhamena? Superficial. General understanding of things. But when the Vaishnava is present there, we will go to tattva vichar. We will go deeper in more understanding the glories and the deep gambhir, the deepness of this prema bhakti. Because this prema bhakti is an ocean, a very deep ocean, endless ocean. And by without proper guidance, we will not go in this ocean and we will not taste this nectar. So that's why I'm very happy that we actually came here. Maybe we have different reason that we came here. I don't know. Maybe we know that Ananga Mohini can make delicious prasad. Maybe we come for prasad. I know. You know, when I came to ISKCON and I came in contact with ISKCON, the prasad was one of the reasons that I wanted to come back. I know, because my mother brought me to one temple in the Newton plant. It was the temple where I got actually... Prasad me bade bhagya se milta hai. Ji, ji. Hare Krishna. Ye prasad hai na, ye bade bhagya se ye prasad me milta hai. Dekho, Sri Ramanuja Acharya ka naam suna. Ye ek samay ek raja tha, उसकी बेटी को ऊपर में ब्रह्मा दैत्य ने आक्रमण किया। ब्रह्मा दैत्य जानते हो, एक घोष्ट है, प्रेत है। जब कोई ब्राह्मण जब शादी से पहले जवानी में जब अपमृत्यु से मृत्यु होता है, फिर वो ब्रह्महत्या को फिर बनता है ब्रह्म दैत्य। और जितने सारे घोष्ट में ये सबसे खतरनाक घोष्ट है, जब ये ब्राह्मण मर करके प्रेत बनता है। अब ये राजकुमारी को एक घोष्ट ने आक्रमण किया। इतने में श्री रामानुज आचार्य छोटे बच्चे थे, वो अपना गुरुजी को साथ में गए। उनको गुरुजी एक ब्रह्मवादी मायावादी था ना, जो जिससे वो पढ़ते थे शास्त्र। अभी बड़े बड़े भूत को जो छुड़ाने वाले हैं, बड़े बड़े जो भूत को छुड़ाने वाले, वो बड़े बड़े सबके सब मंत्र भी थे आए भूत को छुड़ाने के लिए, लेकिन वो भूत को कोई छुड़ा नहीं सके इतने में रामानुज आचार्य जी का जो गुरु जी वो भी गए वो भूत को छुड़ाने के लिए। जब गए इतने में वो भूत कहता है, हैं वो भूत कहता है, बोले तुम्हारी मंत्र से मैं जाने वाला नहीं, तुम्हारी मंत्र में जाने वाला नहीं। बोले जाएगा कैसे? बोले तुम्हारी साथ में तुम्हारी एक छोटा एक शिष्य है जिसका नाम रामानुज आचार्य। रामानुज मतलब क्या? राम का जो अनुज श्री लक्ष्मण है, तुम्हारे साथ में ये लक्ष्मण है, राम का अनुज है, रामानुज है। अगर वो अगर अपना चरण धूलि दे करके मेरे को दे दे, फिर मेरे को मुक्ति मिल जाएगी। अगर वो चरण धूलि मुझको दे दे, इतने में फिर वो घोर राक्षस कहता है, हाँ वो ब्रह्मदैत्य फिर कहता है, बोले सुना, उसको गुरु जी को कहता है रामानुज आचार्य गुरु जी, बोले सुना तुमने कैसे रामानुज आचार्य जी का संग कैसे प्राप्त किया? मैं जो बोलता हूँ ना बाद में बोल देना, ट्रांसलेशन कर देना, उसको ट्रांसलेशन कर देना मैं जो बोल रहा हूँ। कहते ये रामानुज आचार्य का जो गुरु जी को बोले तुम कैसे रामानुज आचार्य जी का संग प्राप्त किया? कहते एक समय कोई एक साधु ने भगवान को भोग लगाया, एक साधु ने भगवान को प्रसाद भोग लगाया। प्रसाद भोग लगाने का बाद उसने क्या किया, वो प्रसाद को खाया और वो प्रसाद को फेंक दिया कहाँ पर, पानी में। उसी समय में तुम एक मगरमच्छ था, क्रोकोडाइल तुम था। वो उसको गुरु जी को कहते तुम एक क्रोकोडाइल था, लेकिन एक संत ने भगवान का प्रसाद को खा करके फेंक दिया
और तू घूम रहा था पानी में, तो इतने में वो संत का प्रसाद पाया। इसलिए अभी एक संत का जो तूने प्रसाद पाया ना, इसका फल हुआ कि रामानुज आचार्य जो साक्षात लक्ष्मण का संत को प्राप्त हुआ। मतलब भगवान का प्रसाद एक क्रोकोडाइल अगर भगवान का संतों का प्रसाद भी पा लेता है ना, उसका जीवन सुधर करके वो ब्राह्मण घर में इतना बड़ा पंडित बन जाता है। इसलिए प्रसाद के लोभ में आना भी बहुत बड़ी भाग्य चाहिए, बड़ी भाग्य चाहिए। साधारण व्यक्ति ये सत्संग में नहीं आ सकते। करोड़ों जन्मों का पुण्य से कोई सत्संग में प्रसाद भी पाने के लिए कोई बड़े भाग्य से आता है। बोलो मैंने क्या बोला? कौन भक्त था महाराज? शिष्य था ना? बोले एक राजकुमारी के ऊपर में एक घोष्ट ने आक्रमण किया। एक राजकुमारी के ऊपर में एक घोष्ट मतलब ब्रह्मदैत्य ने आक्रमण किया। वो बड़े बड़े गुण नहीं आए, कोई छुड़ा नहीं सके। लेकिन जब रामानुज आचार्य जी का गुरु जी जो जिसके संस्कृत पढ़ते थे जब गए, वो बड़े मंत्र विदित थे। जब उनको बुलाया गया, स्वयं जो ब्रह्मदैत्य तो राजकुमारी के ऊपर सवार हुई थी, बोले तेरे मंत्र से नहीं जाएगा। रामानुज आचार्य जी का मंत्र जब चरण धूलि दे करके मेरे को चरणामृत देंगे, वो चरणामृत से ही मेरे को मुक्ति होगी। फिर उसका गुरु जी का जीवन बताया, तो कैसे इनका संगम मिला है? केवल प्रसाद से। Die viel maakte viel haar aan en mensen probeerden met mantras haar weg te halen van deze Brahmaraksas, maar niemand, dat lukte niemand. En toen zeiden ze van nee, Ramanuj Acharya, hij gaat je helpen. Ja. De essentie van het verhaal gaat eigenlijk over hoe belangrijk prasad is. Niet iedereen kan prasad krijgen zoals Vijay Prabhu zei, dat hij prasad ging vereren in de ISKCON tempel vroeger. Hierin wordt uitgelegd dat niet iedereen fortuin genoeg is om sowieso prasad te mogen eren, maar ook in satsang te mogen zijn. Toen werd verteld dat deze Rajkumari, deze prinses, die moest naar Ramanuj Acharya gaan. En Ramanuj Acharya is wie? Geen maar een ander, pak die. En wie was Raj? Wie was Ramanuj Acharya? Ramanuj Acharya is de jongere broer van Sri Ram. Ramanuj betekent de jongere broer van Ram, dat is Lakshman. En Ramanuj Acharya die zei tegen deze prinses, tegen deze Rajkumari, weet jij wie je in vorig leven was? In vorig leven was je een krokodil. Maar omdat jij in dat leven prasad hebt mogen krijgen van een sadhu, Sadhu had het weggegooid. Sadhu had die prasad weggegooid. En deze Rajkumari prinses was in de vorm van een krokodil. Ramanuja Acharya, this ghosh, he told how you are came associates of this Ramanuja Acharya. Previous life, which kind of, you know, you did some pious activities, now you are became associate of Ramanuja Acharya. Before you are a crocodile. One upon a time, one sadhu, he offered prasad to Krishna, and after he took prasad, last he played it through this river. That time you are became one crocodile. When you throw this plate, some remnant there, some sadhu's remnant, then suddenly you took this remnant. So one time, only one grain of devotee's prasad you took, now you are completely crocodile too, now you are become big Brahman family and you are great, very intelligent person, you know. Now you are came with associates of Ramanuja Acharya. So if somebody come to this association and prasad, you know, ordinary person, they cannot come into sadhu sangha, you know, who is a very, very fortunate person, previous life you are very good, in a Sukruti, then somebody came this associate of sadhu and listening to Harikatha and took the prasad. This prasad also not
I did not think you are coming for prasad. So with the very very fortunate person. Blessed Mahaprasad ki jai. You know, this is Narada, he also told, you know, he also told this Vyasa, how I have become the Narada. Only take the prasad of a Vaishnavas, you know. I do service to Vaishnavas and to prasad of a Vaishnavas, now I am the Narada, you know. Great saints, so very fortunate person there took prasad of Vaishnavas, Krishna's prasad. So who is that came to here? You are very very fortunate, you have come to Harikatha and take prasad. Harikatha also prasad and prasad also prasad. Prasad meaning mercy. Prasad meaning mercy. So, Gaur Premananda. Okay? Okay, Hare Krishna. Okay, to translate Baba. Forms. Om Ajnanatimiram Dasya Jnana Jana Salakaya Chakshur Unmilitam Jena Tasmai Sri Gurave Namaha Gurave Gaura Chandraya Radhikaya Istadalaye Krishnaya Krishna Bhaktaya Tad Bhaktaya Namo Namaha Vancha Kalpadarubhyasya Kripa Sindhubhaivacha Patitanam Bhavanebho Vaishnavibho Namo Namah Namo Mahabhadanyaya Krishna Prema Pradayate Krishnaya Krishna Chaitanya Namne Gauratuse Namah Hey Krishna Karuna Sindhu Dina Vandhu Jagatpati Gopi Sahagapika Kanta Sri Radhakanta Namastute Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Vrishabhanu Suse Devi Pranamani Hari Priye Vrindaye Tulasi Devdai Priyaye Keshavastacha Krishna Bhakti Pradadevi Satyavatai Namo Namah Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Sri Vasadi Gaur Bhakta Vrinda Bala Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Rama Hare हरे कृष्ण नीलांबरी बोलो हो गया कितना बात करो निकल कर आ जाओ हरि कथा बैठा हां बट नीलांबरी की मैया का नाम जगत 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 मोहिनी जगत मोहिनी दीदी की हां हरे कृष्ण तू बैठ जा कथा सुनो हरे कृष्ण हां अनिता गौर ब्रह्मानंद ए उतना सा सुन कर रहे हो हां ठीक है ठीक है जो हिंदी नहीं समझ पाते हो कान में फोन लगा लो हरे कृष्ण हरि हरि बैठ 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 जा सर्वप्रथम मेरे गुरुपाद पद्म नित्रिला प्रविष्टम विष्णु पाद अष्टोत्तर सत श्री श्री श्रीमद्भक्ति श्री रूप सिद्धांत गोस्वामी महाराज के चरणों कमल में अनंत कोटि साष्टांग दंडवत प्रणाम करता हूँ तत्पश्चात मेरे शिक्षा गुरु पाद पद्म नितलीला ब्रविष्टम विष्णु पाद अष्टोत्तर सत श्री श्री श्रीमद भक्ति वेदांत श्रील नारायण गोस्वामी महाराज जी के चरणों सरज में श्रद्धा पुष्पांजलि अर्पण करता हूँ उपस्थित वैष्णव वैष्णवी माता पिता भाई बहन सभी को मैं यथायोग्य प्रणाम करता हूँ हरे कृष्ण आज हम लोगों का बहुत बहुत ही अच्छा दिन है जगत मोहिनी ने कहा रोसे जिंदगी भर बनाओगी बहुत रोसे बना दिया बैठ कर कथा सुना उसको बुला लो बोले बहुत खाना बन गया कथा सुना इसलिए आज हम लोगों का बहुत बहुत अच्छा दिन है श्री जगत मोहिनी और श्री नीलांबर दीदी इन्होंने आज अपना घर में भक्त लोगों को अपना घर में बुलाए बैठ जाओ कथा सुनो बैठ जाओ इसलिए इन्होंने अपना घर में सब भक्त लोगों को बुलाए हैं और अपना घर में हरि कीर्तन घर में भगवान की कथा रखवाए कहती ये बड़े भाग्य से ये चीज मिलती है इसलिए श्री शंकर जी पार्वती को कहते हैं बोले पार्वती जगत में सब चीज आसानी से मिलती है
रुपया पैसा धन दौलत पुत्र परिवार बीवी बेटा नाती पोती ये तो एक दुष्ट घर में भी हुआ करता है। बताओ रावण के पास में क्या नहीं था? सोने की लंका थी, मंदोदरी जैसे पत्नी, मेघनाथ जैसे बेटा, 125,000 नाती पोती जिसकी है, इतने था। लेकिन शंकर जी कहते हैं पार्वती ये सब चीज तो एक दुष्टों के पास में भी हुआ करता है, लेकिन पार्वती भगवान की जो कथा है सतसंगति दुर्लभ संसारा, इसलिए संत समागम हरि कथा तुलसी दुर्लभ गोई। ये जो दो चीज है, भक्तों का संग और जो भगवान की कथा पार्वती, ये बड़ी किस्मत व्यक्तियों को मिलता है, हैं? इसलिए पार्वती कहती है प्रभु किसको ये चीज मिलती है? बोले अति हरि कृपा जा पर होई पाप देही संगत सोई। जिसको ऊपर में भगवान की विशेष विशेष कृपा हो जाए तभी ये चीज किस व्यक्ति को तभी मिले, नहीं तो चीज को नहीं मिलेगी। इसलिए कहती है सत्संग की इतनी दुर्लभता क्यों है, इसका कारण क्या? बोले कारण बताए, एक स्टोरी सुनो। बोले एक समय एक राजा था, अभी उसका एक बेटा था, उसको बेटा ने कुछ गड़बड़ किया तो पिताजी ने बड़े डांट लगा दी। राजा ने अपना बेटे को राजकुमार को, इतने में वो बच्चे को तो बड़ा क्रोध आया, बोले पिताजी मेरे को डांट लगाए है, मेरे को शासन किया और मैं ये घर में नहीं रहूंगा। वो अपना घर छोड़ करके चला गया, अभी जा जाकर दर दर भटक रहा है। और क्या कर रहा है? बोले जो चाय बेचते हैं ना इंडिया में, जो चाय बेचते हैं उसको दुकान में जाकर के दूसरों को प्लेट धो रहा है, उससे जाकर प्लेट धो रहा है। जो लोग खाना खा कर जाते हैं उस जगह पे पोछा लगा रहे हैं, खाने का बाद उसको प्लेट उठा रहा है। लेकिन वो कौन है? बोले देश का राजा का जो बेटा है, राजा का एक ही बेटा। राजा तो इतने दुखी हैं, बेटे को तो गाली दे दिया, लेकिन भविष्य में राजा तो वही बनने वाला है। लेकिन जो राजा बनने वाले, रोज जो 56 भोग 36 व्यंजन खाने वाला जो बेटा कर रहा है क्या? दूसरे दुकान में जाकर प्लेट धो रहा है, खाने के बाद प्लेट धो रहा है, झूठे बर्तन को साफ कर रहा है, हैं? बड़े कष्ट से शाम को सूखी रोटी भी बड़े कष्ट से उसको मिल रहा है। बड़ा दुखी बच्चा, बड़ा दुखी, दुख की सीमा नहीं। इतने में वो बच्चा सोच रहा है, चाहता तो घर में आने के लिए, फिर सोचता है क्या पिताजी मेरे को स्थान देंगे, क्या पिताजी मेरे को अपना, अगर वापस चले जाए पिता क्या मेरे को स्थान देंगे? इसलिए शर्म को मारे लज्जित होकर के फिर घर में भी वापस नहीं आ पा रहा है। इतने में मंत्री ने देखा, मंत्री बड़ा चतुर है, देखा राजा बड़ा दुखी, राजा अपना बेटे को शासन किया, बेटा तो चला गया, अभी राज को संभालेगा कौन? उसको पिताजी बेटे से भी ज्यादा दुखी, पिताजी मेरे बेटा कहाँ चला गया, हाँ एक दिन राज सिंहासन में बैठने वाला था, हाँ राज्य को संभालने वाला था, मैंने गाली दे दिया बेटा, अभी बड़ा दुखी बेटा गया कहाँ? अभी राजा का दुखी देख करके जो मंत्री था ना, उसने ढूंढने लगा उसको, बेटा कहाँ है, बेटा कहाँ है? घूमते घूमते जा करके देखा दूसरे दुकान में प्लेट मज रहा, खाने का प्लेट धो रहा है, हाँ? और जगह साफ कर रहा है, छोटे से छोटे काम को कर रहा है, बड़े कष्ट से, हाँ जो राज महल में रहने वाला है अभी जैसे तैसे कुटिया में सो करके जीवन बिता रहा है, खाना भी सही नहीं मिल रहा है। इतने में वो जो मंत्री था ना, उसने अपना बेस बदला करके, वो बच्चा अपना मन के दुख का बात किसको नहीं बता रहा है, मैं कौन था, क्यों आया हूँ, ये मंत्री ने किया कि अपना बेस बदला गया, बदला करके उसका जैसे उसके साथ में काम करने लग गया, काम करके उसको एकदम दोस्त, प्यारा दोस्त बन गया। जब दोस्त बन गया, अब देखना जब दोस्त होता है ना, फिर अपना दिल की बात दोस्त को बता देता है। वो इतने दोस्त बन गया, एक दिन पूछा, भैया तू ये दुकान में क्यों काम कर रहे हो, तू पहले कहाँ था, तेरे घर कहाँ है? तो उसने बताया, सारी बात बताया, मैंने राजा का बेटा था, एक दिन पिताजी ने मेरे को थोड़ी सी डांट लगाई, डांट लगाने पर मैंने क्रोध करके अपना घर छोड़ दिया, हाँ घर छोड़ दिया, अभी ये दुकान में बर्तन मल रहा हूँ, अभी सोच रहा हूँ घर में जाने पर क्या पिता मेरे को स्थान देंगे। इतने में उसने फिर अपना परिचय बताया, बोले जानते हो मैं कौन हूँ? वो राजा का मंत्री, राजा का मैं मंत्री हूँ।
तेरे को जितने दुखी है ना, तेरे से ज्यादा दुखी तेरे पिताजी है। अरे बेटा कहाँ चला गया, भविष्य में राज सिंहासन कौन सुधार बदलेगा, उसका संभालेगा, अगर तेरे से ज्यादा दुखी है, हैं? भले तो अपना घर में जाओगे, भले मैं जाना चाहता हूँ, पिताजी के शासन सुनकर चला आया, अभी दुखी हूँ। फिर उसने जा करके उसको पिताजी को समझाया, समझाया तो उसको पिताजी आए और अपना बेटे को उसने वापस ले लिया। कहते उसी तरह, कहते भैया हम कौन है बताओ, हम कौन है? कहते हम अमृतस्य पुत्रा, हम साधारण घर के बच्चे नहीं, हमारा पिता कौन है? बोले तुमेव माता च पिता, तुमेव तुमेव बंधुश्च सखा, तुमेव तुमेव विद्यांग द्रविण, तुमेव तुमेव सर्वम मम देव देव। इसलिए कृष्ण गीता में कहते हैं अर्जुन, पिता अहमस्य जगत धाता माता पितामह, मैं सबको पिता माता मैं हूँ। इस जगत में जितने जीव है सब मेरे बच्चे हैं, हाँ मेरे बच्चे हैं, लेकिन वो मेरे सेवा को छोड़ दिए, मेरे को आदेश को पालन नहीं किया, मेरे भजन नहीं किया, इसलिए मेरी बहिरंगा शक्ति जो माया है, जो ब्रह्मांड दुर्गा की, जो दुर्गा ये जेल की अधिष्ठात्री देवी दुर्गा है, ये दुर्गा की दुर्गा है, हैं? ये दुर्गा की ओ रखेत्री है जेल की, इसलिए जीव को क्या कर रहे हैं, कोई तन से दुखी, कोई मन से दुखी, कोई धन से दुखी, कोई पति से दुखी, कोई बीवी से दुखी, कोई दोस्त से दुखी, कोई परिवार से दुखी, कोई काम से दुखी, कोई मन से दुखी, कोई तन से दुखी, कोई धन से दुखी, दुखी दुखी। कहती है दुखी क्यों संसार में, ये माया दुखी क्यों दे रही है? बोले तुम भगवान की संतान हो, अगर भगवान की बात नहीं सुनोगे ना, भगवान का आदेश दिया है तुम मेरे बच्चे हो, अगर तुम मेरे भजन करोगे भक्ति करोगे ना, फिर तो मेरे पास में चले आओगे, मेरे पास में चले आओगे, जब भजन नहीं करोगे ना, फिर ये संसार रूपी कारागार में 14 ब्रह्मांड और 84 लाख जन्म में तुम भटकते रहो, ऐसे ही दर दर भटकते रहो, तुम दुख दुख तेरे को मिलते रहे, हैं? ये भी माया की कृपा है जो दुख दे रहे, क्योंकि हमें पता चले भैया संसार में दुख, संसार में सुख नहीं है, ये संसार में सुख नहीं, चलो हम भगवान के पास में अपने घर में वापस चले जाते, अपना घर में वापस चले जाए, हैं? इसलिए कृष्ण कहते हैं जहाँ जाने पर वापस नहीं आओगे, जहाँ जन्म नहीं, जहाँ मृत्यु नहीं, जहाँ दुख नहीं, जहाँ कष्ट नहीं, जहाँ बुढ़ापे नहीं होते, कोई जहाँ बूढ़ी नहीं होते हैं, वहां पर शाश्वत शांति और आनंद का स्थान कभी भगवान की धाम है, ठाकुर जी की ये गोलोक वृंदावन ये शाश्वत स्थान है। कहते भैया ये मंत्री कौन है जो आया? कहते ये मंत्री सदगुरु है भगवान। इसलिए जैव धर्म में श्री भक्तिविनोद ठाकुर वर्णना करते हैं, जब जीव भगवान से भूल करके इस संसार में आकर दुख कष्ट भोग करता है, देखना बच्चे दुखी रहे ना, बच्चे अगर दुखी देखना पिता माता भी दुखी रहते, बच्चे अगर सुखी रहते ना, पिता माता बच्चों को सुखी देख करके पिता माता भी सुखी रहते, अगर बच्चों को देखे सुखी पिता माता भी सुखी रहते, अगर बच्चों को देखे अगर दुखी है ना, पिता माता उससे ज्यादा दुखी हो जाते हैं, है ना, होते कि नहीं, दुखी हो जाते हैं। इसलिए जैव धर्म में बताया, जब जी भगवान को भूल करके संसार में आ जाए, भगवान उसको पीछे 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 चलते हैं, बोले बेटा एक तरफ में मेरे तरफ में देखो तो सही, भगवान उसको पीछे पीछे भागते हैं, तू एक बार मेरे तरफ में देख, तू एक बार मेरे तरफ क्यों नहीं देख रहे, एक बार देखोगे ना फिर तेरे हाथ पकड़ कर फिर मैं ले आऊंगा, हैं, मैं ले आऊंगा। इसलिए भगवान बड़े दुखी होकर जीव को पीछे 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 चलते रहते हैं, एक बार मेरे तरफ में देख और मेरी बात सुन ले और मेरे पास में तू आ जा, हैं, मेरे पास में। कभी ये मंत्री कौन? बोले सदगुरु। ये सदगुरु क्या करते हैं, इसी जगत में आ करके ना हमारा मित्र बन जाते हैं, एकदम मित्र बन जाते हैं हमारे, हैं, इंसान जैसे मित्र बन जाते हैं। मित्र जब बन जाते हैं फिर उनको फिर इसकी खबर ले करके फिर भगवान तक पहुंचाते हैं, फिर भगवान आकर के जीव को ये संसार से उधार करके अपना चरण में स्थान दे देते हैं। इसलिए शंकर जी कहते हैं पार्वती, अति हरि कृपा जहाँ पर होई पाव देही यह संगत सोई। साधु संग इसलिए दुर्लभ है, जहाँ आने पर भगवान की संवाद है, भगवान की बार में जहाँ पर पता चलता है, जहाँ पता चलता है
फिर हमें लेकर के हमें ठाकुर तक ले जाते हैं। इसलिए आज हम लोगों का बड़ी सौभाग्य का दिन है, हम श्री जगत मोहिनी घर में और श्री नीलांबरी दीदी घर में, इन्होंने घर में भक्तों को बुलाए, कहते आओ हमारे घर में कीर्तन होगा, हरि कथा होगा, हैं। इसलिए भक्तों को बुला करके उन्होंने हरि कीर्तन करवाए। अभी प्रश्न है, फिर वहां जाने के लिए हम क्या करने चाहिए? अगर हम अपना घर में जाना चाहते हैं फिर क्या करनी चाहिए? बोले एक काम करना पड़ेगा, वहां जाने के लिए हमें सदगुरु का चरण को आश्रय ग्रहण करते हुए हमें भगवान के नाम जप करना पड़ेगा। केवल एक काम, केवल हरे कृष्ण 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 बोलिए, राम राम हरे राज करते किया था, उसका नाम था हरिनाम चिंतामणि, ये हरिनाम चिंतामणि इसी ग्रंथों को ऊपर में बता रहा था, आज उसको ऊपर में थोड़ी सी बता देता हूँ, ठीक है। इसलिए ये ग्रंथ जब श्रीमान चैतन्य महाप्रभु श्री जगन्नाथपुरी में थे, पुरी में रहते समय महाप्रभु श्री जगन्नाथपुरी में समुद्र किनारे में बैठे हुए हरिदास ठाकुर जी के पास में, हरिदास ठाकुर जी कौन है? बोले ये नाम का आचार्य है, नाम की आचार्य है नाम की। इसलिए महाप्रभु हरिदास ठाकुर से प्रश्न करते हैं, हरिदास ये कलयुग में जीव का कल्याण कैसे होगा? जीव ये संसार से कैसे जीव मुक्त पा करके अपना प्रभु के पास में कैसे जा सकते हैं? फिर हरिदास ठाकुर ने फिर इसका क्या आंसर दिया है, हम थोड़ी बहुत पहले सुने थे, आज भी थोड़ी बहुत सुनते हैं, ठीक है, और दो तीन दिन भी सुन लेंगे। हमने बहुत कथा सुने, सत्य तृतीया द्वापर कली, दूसरे दूसरे युग में जो भगवत प्राप्ति का साधन बड़ा कठिन था, इसलिए श्री नाम श्री भगवान ने देखे कली युग का जीव इतना कठोर साधन कर ही नहीं सकता है, इसलिए भगवान ने सबसे सरल उपाय बताया, हाथों में जो कुछ करते हो भगवान की सेवा मान कर करो और मुंह में भगवान का नाम लो, हाथों में काम और मुंह में बोलो, मुंह से कोई बोल नहीं, सब चुप, कोई कथा नहीं, पीछे जो बैठे होगा चुपचाप बैठे थे भगवान के नाम, हाँ, इसलिए हाथों में काम और मुंह में प्रभु का नाम जप करनी चाहिए, है ना। इसलिए इस सबसे सरल उपाय भगवान ने बता दिए, भगवान का नाम जप करो। तो यहाँ पर बताते हैं उपाय और एक उपाय, इस चीज को थोड़ा समझ लो, कहते उपाय और उपाय, उपाय मतलब होता है जो साधन है, उपाय मतलब होता है जो लक्ष्य है, कहते जो ज्ञान और कर्म में उपाय और उपाय अलग है। जैसे कोई कर्म करो अच्छे, कोई दान दक्षिणा दो, मंदिर बना दो, दुखी दरिद्र को सेवा करो, उसका फल किया बोले स्वर्ग मिलेगा, स्वर्ग मिलेगा, लेकिन पुण्य खत्म होते फिर यहीं पर आना पड़ेगा। इसलिए उपाय अलग और उपाय प्राप्ति अलग। ज्ञान मार्ग में जैसे अहम ब्रह्मास्मि तत्त्वमसि प्रज्ञानं ब्रह्म, मतलब जो ज्ञानी होते हैं अपना को भगवान मानते, मैं वही ब्रह्म हूँ, तुम वही हो, सब कुछ ब्रह्म ही ब्रह्म है, उनका साधन एक। लेकिन जब प्राप्ति किया उन्हें ब्रह्म और निराकार ज्योति, लेकिन जो जो साधन एक और साध्य अलग है, साधन एक और साध्य अलग। लेकिन जो हरिनाम, जो भगवान का नाम, जो भगवान का नाम कहते, तुम्हारी जो साधन जो है ना वो लक्ष्य भी साध्य भी वही है, जो साधन है अंतिम समय में वही भी तुम्हारी साध्य है। समझ रहे कि नहीं? समझ रहे कि नहीं? साधन क्या है? हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, कलयुग में यही साधन है। लेकिन जब तुमको भगवान मिलेंगे कोई अलग चीज मिलेगा? नहीं, वही भगवान का नाम ही नामी रूप में कृष्ण रूप में प्रकट हो जाएंगे। और मुक्त अवस्था में भी जैसे गोपियां क्या करती हैं, हाथों में सेवा करती है, मुंह में क्या करती हैं, बोले गोविंद दामो दर माधवेती, गोविंद दामो दर माधवेती।
गोविंद दामोदर माधवेति गोविंद दामोदर माधवेति हे कृष्ण हे गा तव हे सखति गोविंद दामोदर माधवेति। यदि ये मुक्त अवस्था में भी प्रभु का नाम जप कर रहे हैं, यदि जो हरे कृष्ण महामंत्र किसकी मुंह से सबसे पहले निकला, बल्कि राधा रानी के मुंह से। जब राधा रानी कृष्ण विरह में व्याकुल हो गई तो उसी अवस्था में ये राधा रानी के मुंह से ही ये भगवान के नाम हरे कृष्ण महामंत्र उनसे, मतलब मुक्त अवस्था में भी राधा रानी क्या करती है, यही भगवान के नाम जप करते हैं। भगवान की नाम जब यहाँ भी साधन अवस्था भी वही प्रभु का नाम, और साध्य अवस्था में भी भगवत प्राप्ति में भी वही भगवान का नाम है, इसलिए इसमें कोई फर्क नहीं। तब यहाँ पर बताए बोले वैष्णव कितने तरह का है, कितने तरह का वैष्णव है, बोले तीन तरह का वैष्णव है। हैं कहते जब श्री चैतन्य महाप्रभु को प्रश्न करते हैं, हैं महाप्रभु को प्रश्न करते हैं कुलीन ग्रामीण वैष्णव लोग, ये हर साल ये जगन्नाथपुरी में रथ यात्रा में आते थे, हर साल उन्होंने जाने से पहले महाप्रभु को प्रश्न करते थे, बोले प्रभु वैष्णव को पहचानने का लक्षण क्या है। तो महाप्रभु ने बताए बोले देखो जिसको मुंह से एक बार कृष्ण नाम निकलता है ये कनिष्ठ वैष्णव है, जिसको मुंह से एक बार प्रभु का नाम निकलता है कहते वो कनिष्ठ वैष्णव है कनिष्ठ। बोले मध्यम वैष्णव कौन है, बोले जिसकी मुंह से हर समय उठते बैठते सोते 24 घंटा में 24 घंटा जो प्रभु का नाम जप करते हैं, इसलिए एक बार नाम जप करो बोले हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 और एक बार जोर करके बोले हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। दूसरे साल में ये बात, लेकिन जब तीसरी साल में आए फिर प्रश्न करते हैं बोले प्रभु उत्तम वैष्णव ने किया है, बोले जिसको दर्शन मात्र से ही है दर्शन पवित्र कर ऐ तो मार्ग हो, जैसे सूर्य उदय होने पर सारे अंधकार दूर होता है, जब उत्तम वैष्णव को दर्शन करते ही अपने आप मुंह से प्रभु का नाम निकल पड़े, दर्शन मात्र से प्रभु का नाम जिसको मुंह से निकले कहते ये उत्तम अधिकारी है। लेकिन जो कनिष्ठ अधिकारी, कनिष्ठ अधिकारी साधारण नहीं है, कनिष्ठ अधिकारी का लक्षण क्या है, क्या लक्षण है, बोले अर्चया मेव हरे जपुजम श्रद्धयते न तद भक्ते सुचान्य सुसभक्त प्राकृत स्मृत। जो कनिष्ठ अधिकारी जो भक्त है भगवान की जो अर्चा विग्रह है इनको तो साक्षात भगवान मान करके इनकी सेवा पूजा करता है, भगवान को तो पूजा, लेकिन जो भगवान की जो भक्त है ना भक्तों का प्रति इतने आदर है, ज्यादा आदर देते हैं ये ठाकुर जी को। लेकिन कहते जो मध्यम वैष्णव है कहते जितने प्रभु सेवा को आदर देते हैं उससे ज्यादा आदर देते हैं वैष्णव, उससे ज्यादा आदर देते हैं वैष्णव को, उससे ज्यादा महत्व उनको देते हैं। बोले क्यों, बोले वैष्णव हृदय सदा गोविंद विश्राम, क्योंकि भगवान कहाँ पर निवास करते हैं, बोले भक्तों का हृदय में निवास करते हैं, जब हम किसी शुद्ध भक्तों को प्रसन्न कर देते हैं ठाकुर अपने आप प्रसन्न हो जाते हैं, ठाकुर अपने आप खुश हो जाते हैं। कहते ये मध्यम है, और जो उत्तम वैष्णव है बोले सर्वभूतेषु च पश्येत भगवत भावात्मन, सभी जीव हृदय में जो भगवान को दर्शन करे, और जीव में भगवान और भगवान में भी सारे जीवों को जो दर्शन करे, कहते ये उत्तम वैष्णव, ये उत्तम वैष्णव का लक्षण है। इसलिए कहते जो कनिष्ठ वैष्णव है, हाँ कनिष्ठ वैष्णव भी साधारण नहीं, अगर कोई कनिष्ठ वैष्णव होगा तो उसको सात पीढ़ी उधार हो जाता है, सात पीढ़ी सात पूर्वज लोग पहले जो चले गए उनको उधार हो जाते हैं, लेकिन जो मध्यम वैष्णव है कहते उनका 14 पीढ़ी उधार होते हैं,
और जो उत्तम वैष्णव है कहते उनको 21 पीढ़ी उद्धार हो जाता है, 21 पीढ़ी उनको उद्धार हो जाता है जो उत्तम वैष्णव बनते हैं। इसलिए महाप्रभु उनको तीन तरह का वैष्णव का नाम बताए हैं। लेकिन ये सब के सब किसको पर निर्भर करता है? जो जितने शुद्ध रूप में हरि नाम करते हैं वो उतना ही श्रेष्ठ वैष्णव। इसलिए देखो ध्यान देकर सुनो, इसलिए हरि नाम कैसे करनी चाहिए बोले 10 तरह का नाम अपराध को त्याग दे करके, 10 तरह का नाम अपराधों को त्याग दे करके हरि नाम करनी चाहिए, तभी और मेरा ये जो बुद्धि ये छोड़ना बड़ा कठिन है। ये शरीर मैं नहीं और ये शरीर संबंधी वस्तु मेरा नहीं, कभी ये जो अपराध है बड़ा कठिन है। फिर प्रश्न करते हैं फिर क्या छूटेगा नहीं परीक्षा? बोले हाँ छूट सकती है, बोले एक काम करना पड़ेगा। बोले क्या है? बोले 24 घंटा में 24 घंटा हरिनाम करना पड़ेगा हर समय। इसलिए महाप्रभु बोले उठते बैठते सोते हर समय क्या करो, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। एक बार लाउडली, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। ये हरिनाम 24 घंटा करना पड़ेगा, फिर क्या होगा? अपराध कब होता? जब तुम्हें सुजोग मिलता, टाइम मिलता, तुम 24 घंटा में 24 घंटा हरिनाम ही हरिनाम कर रहे हो, फिर तुम्हारे तो संपूर्ण आवेश हरिनाम में रहेगा, फिर तुमको समय नहीं मिलेगा कोई उल्टा पुल्टा काम में मन जाने का, फिर तो अपने आप मन पवित्र हो जाएगा, अपने आप शुद्ध हो जाएगा, अपने आप अपराध चली जाएगी, अपने आप चली जाएगी। तब उन्होंने एक श्लोक को द्वारा नाम की महिमा को बताते हैं। ये श्लोक सबके सब याद कर लेना, ठीक है ना? इस श्लोक को मुझे लगता है कुछ कुछ भक्तों की याद होगा, कुछ कुछ भक्तों की याद होगा, ठीक है? कोशिश करना इस श्लोक को याद कर लेने के लिए। तब ये श्लोक को श्री हरिदास ठाकुर कहते हैं, बोले नाम चिंता मणि कृष्ण। उसके बाद में बोलो किसको याद है? बोलो हाँ। उसके बाद में हाँ, किसको किसको याद है? हाथ उठा दो, किसको किसको याद है? हाथ उठाओ। हाँ, दो चार भक्त लोगों को याद श्लोक है, जिनको याद नहीं होगा ना कोशिश करना इसको याद कर लेंगे। देखो दुनिया की बहुत बात हम याद करते हैं, इसका कोई महत्व नहीं। अगर भगवान के नाम की महिमा को याद करोगे तो उसमें लाभ है, ठीक है ना? ये श्लोक को याद कर लेना, ठीक है? हाँ, केवल इस श्लोक की मीनिंग हम सुन लेते हैं, फिर आज कथा को विश्राम कर देंगे। कहते भगवान के नाम है क्या चीज, प्रभु का नाम में क्या शक्ति है, इसको जप करने से क्या होता है, ये श्लोक में बताया है। बोले पहला लाभ है नाम चिंता मणि कृष्ण। बोले भगवान के नाम ये चिंता मणि, चिंता मणि मतलब क्या? पहले मैंने एक स्टोरी सुनाया था, बोले हरिनाम करने पर सब कुछ दे देगा। चिंता मणि मतलब होता है जी मांगो कर्मी को कर्म का फल स्वर्ग देता है, अगर ज्ञानी अगर ये हरिनाम करता है उसको ब्रह्म ज्योति तक पहुंचा देता है, हैं? अगर जो ये कहते जो भगवान की भक्ति करता है, हैं? हैं? जो भगवान की भक्ति करता है उसको कहां तक, उसको गोलोक वृंदावन तक पहुंचा देता है। ये हरिनाम से जो कुछ आप मांगोगे, जो कुछ मांगोगे उसी समय में वही चीज को पूरी करता है। इसलिए गोस्वामी तुलसीदास जी रामचरितमानस में कहते हैं, जगत में अभी तक जिसको जितना पूजा हो रही है केवल नाम के प्रभाव से हो रही है। गोस्वामी जी कह रहे ध्रुव जी को क्यों पूजा हो रही है, उन्होंने कौन सा मंत्र जप किया था?
ओम नमः भगवते वासुदेवा। इसी मंत्र से उसको भगवत प्राप्ति हुआ ना। श्री हमारे श्री ध्रुव श्री प्रहलाद महाराज जी भगवान के नाम जप किया, मीरा ने भगवान को नाम जप किया, हनुमान जी रघुपति राघव राजा राम पति पावन सीता, मैंने यही नाम को जप किया। शंकर जी क्या जप करते हैं, बोले महामंत्र जय जपत महेशा काशी मुकुति हेतु उपदेशा। श्री गणेश जी क्या करते हैं, बोले महिमा जासु जान गणराव प्रथम पूजियत नाम प्रभाव। इसलिए सबसे पहले गणेश जी की पूजा होती है, केवल हरिनाम के प्रभाव से पूजा होती है। मैया देवी को जगत में क्यों पूजा होती है, आप देखना माता जी की आठ हाथ में देखना, आठ हाथ में एक हाथ में देखना माला है, सरस्वती की चार हाथ देखना एक हाथ में माला है, ब्रह्मा जी की चार हाथ देखना एक हाथ में माला है, है? इसलिए हिंदी में एक भजन गाते हैं, है? कृष्ण नाम की माला जपेगा कोई दिल वाला, हरि नाम की माला जपेगा कोई दिल वाला, हरि नाम की माला जपेगा कोई दिल वाला। कहते प्रभु का नाम को कौन जप कर सकता है, बोले दिल्ली वाला नहीं, दिल्ली वाले नहीं, बोले दिल वाले, जब दिल वाले वही प्रभु का नाम जप कर सकते हैं। नहीं तो सोचेगा आप हरी हरी नाम जप करके फिर कोई सोचेगा हमारा यार दोस्तों है, बोले ये माला क्यों क्या हरे कृष्ण क्या जप कर रहे हो, शर्म लगेगा ना कुछ कुछ लोगों में देखना। अगर सारा दुनिया की इधर उधर काम करो उनको कोई शर्म नहीं, झूठ बोलो बेईमानी करो सिगरेट फूको शराब पियो कोई शर्म नहीं, लेकिन जो माला जप करने के लिए अरे अगर कोई देखेगा यार दोस्त देखेगा अरे ये क्या कर रहे हो, हरि नाम कर रहे हो, भगवान के नाम जप कर रहे हो, पता नहीं हमारे पेस्टीज डाउन नहीं हो जाएगा, डाउन नहीं हो जाएगा हम भगवान के नाम जप कर, बोले नहीं। इसलिए कहते हैं राम नाम की माला जपेगा कोई दिल वाला, राम नाम की माला जपेगा कोई Thank you.
स्टोरी सुनो, ये सच कथा है। भगवान के नाम कैसे मृत्यु से बचाती है, कैसे भगवान की मृत्यु से कैसे ये भगवान के नाम कैसे बचाती है। देखो हम लोग बोलते हैं ना, श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद, उसके बाद में श्री अद्वैत गदाधर श्रीवास आदि श्री गौर, ये चैतन्य चंद्रोदय नाटक में कथा ही है, चैतन्य चंद्रोदय नाटक है। उसमें जो श्रीवास पंडित जब जन्म हुए तो उनको पिता माता ने ज्योतिष से पूछे, मेरे बेटा का भविष्य क्या है। ज्योतिष ने कहा तुम्हारे बेटा 15 साल में मरना है, 15 साल में इसके मृत्यु लिखा हुआ है। ज्योतिष पहले का ज्योतिष साधारण नहीं होता था, एकदम बता 15 साल में ये मरने वाला है। अभी तो दुखी हो गए, ये 15 साल में मरने वाला है। अभी दूसरे दूसरे ज्योतिष को उन्होंने भी यही बात बताया, पिता माता दुखी हो गए 15 साल में बच्चा मर जाएगा। अभी तो छोटा बच्चा था, धीरे धीरे जब उसको होश आया उसको ये बात पता चला, ज्योतिष ने बताया 15 साल में मरेगा। अभी बताओ मृत्यु को कौन नहीं डरता है, दुनिया डरता है मरने को। बताओ मरना कोई चाहते हो, कौन मरना चाहते हो? मरने का नाम सुनते हम कांप उठते हैं। अभी उसने सुन करके उसने सारे शास्त्र को ढूंढा, अगर किसकी मृत्यु है बचने का कोई उपाय है कि नहीं। उन्होंने सारे शास्त्र को ढूंढे, ढूंढते ढूंढते शास्त्र में एक श्लोक मिला, हरे नाम हरे नाम हरे नाम एव केवलम कलो नास्ते व नास्ते व नास्ते गतिरन्यथा। मतलब कलयुग में भगवान के नाम को छोड़कर कोई गति नहीं, गति नहीं, गति नहीं। अरे कौन सा नाम? बोले हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। बलि भगवान का नाम अभी इसको सुन करके ना उसको इतनी ताकत आ गया, बोलते लिखा हुआ भगवान के नाम को अगर कोई जाएगा तो भवसागर से पार हो जाएगा। अभी ये दिन रात बैठ करके ये भगवान का नाम को दिन रात जप करता है। अभी ज्योतिष ने बताया इतने इतने तारीख को तू मरने वाले। उसने क्या क्या स्नान करके सवरे सवरे ठाकुर को सामने आसन लगा करके ये माला लेकर बैठी है भगवान। देखो ध्यान देकर सुनो, भगवान के नाम में कितने शक्ति है। उन्होंने माला लेकर बैठ गए और हरिनाम करने लग गए। हरिनाम करते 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 कहते ना हरि से बड़ा हरि का नाम है। जब इसका मृत्यु का समय आई इतने में वो बेहोश हो गया। लेकिन बेहोश होकर बाद देखा उसको कान में ना यहाँ पर बड़ी जोर से किसने थप्पड़ मारी, थप्पड़ मार तो उसने जग गया। जग गया तो देखा कोई वहां है ही नहीं, वहां पर कोई है ही नहीं, फिर वो मरा ही नहीं। जब श्री चैतन्य महाप्रभु एक दिन अपना विष्णु की खटिया के ऊपर महाप्रभु बैठ गए और एक एक भक्तों को बुला बुला करके महाप्रभु उनकी पूर्व जन्म की कथा, उनका जीवन की कथा सुना रहे थे, हैं उनको सारे जीवन की एक एक कथा सुना रहे थे। उन्होंने एक एक भक्तों को सुना रहे थे, बोले तुम्हारी याद है? ध्यान देकर सुनो, कहते ना भगवान को अगर दिल से पुकार तो भगवान आवाज तुम्हारी सुनते हैं, ठाकुर जी आवाज सुनते हैं। इसलिए उन्होंने एक भक्तों को बोले तुम्हारी याद है उसी समय ये मुसलमान पीरियड था। ये मुसलमान लोग क्या करते थे, हिंदू लड़कियों को ना उनका इज्जत ले लेते थे। इतने में रात में ये मुसलमान लोग हिंदुओं को आक्रमण किया। एक कोई भक्त था उसने अपना पत्नी और अपना बच्चे को बचाने के लिए उसने अपना घर से अपना पत्नी और जो उनकी बेटी थी उनको लेकर उन्होंने चले गए। अब ये मुसलमान आकर के हमारा बेटी बहू की इज्जत ले लेगा। लेकिन रात में कहां पर चले गए, नवद्वीप में गंगा है, अभी गंगा किनारे में चले गए। रात घना घोर रात कोई है नहीं, अभी उनको गंगा पार कौन करेगा। सोच रहे हैं अगर गंगा पार करके चले जाऊं फिर तो मैं बच जाऊंगा।
अभी घना घोर रात में कौन उनको पार कराएगा, इतने में स्वयं भगवान कृष्ण आ गए। भगवान कृष्ण स्वयं वहां पर आए, नाव लेकर के भगवान कृष्ण आए। बोले वो साधारण नाव का रूप धारण किया था। बोले क्या बात, कहीं जाओगे? बोले भैया आपकी बड़ी उपकार होगी कि मुसलमान लोग आक्रमण किए हैं, हमारी बेटी बहू की इज्जत ले जाएगी, इसलिए हमें गंगा पार करा था। बोले बैठो नाव में बैठो, भगवान स्वयं उनको गंगा पार करा। बोले भैया भगवान सोते नहीं। बोले मैया जसोदा के जैसे तो जोर से बोला सिलाते नहीं, भगवान सब कुछ करते हैं। अगर दीर से अगर उनको पुकारोगे तो भगवान भक्त के लिए करते नहीं किया, भगवान सब कुछ भक्त के लिए, भगवान सब कुछ ठाकुर जी करते हैं। इसलिए जब श्रीवास पंडित का नंबर आया, फिर महाप्रभु बोले, बोले श्रीवास तेरे को ज्योतिष ने बताया था 15 साल में मरोगे। बोले हाँ प्रभु। बोले तुमने ग्रंथ ढूंढते ढूंढते श्लोक मिला, भगवान के नाम जप करने से सब कुछ मिलता है। बोले हाँ। बोले तब से तुमने ये हरे कृष्ण महामंत्र जप करना शुरू किया? बोले हाँ प्रभु। बोले जिस दिन तुमको मरने का था, जब तुमको बेहोश हो गया, तुमने कोई थप्पड़ मारा था तेरे पर? बोले प्रभु आपको कैसे पता थप्पड़ मारे थे? बोले मैंने मारा था, क्योंकि तेरे को जमदूत लेने के लिए आए थे, तेरे को जमदूत लेने के लिए आए थे, लेकिन तू मेरे नाम जप कर रहा था, और मैं और मेरे नाम से कोई फर्क नहीं। ये हरिनाम में इतने शक्ति है, अगर तुम्हारी भाग्य में बहुत बड़ी कोई अनहोनी, बहुत बड़ी कोई एक्सीडेंट तुम्हारे नाम पर तुम्हारी होने का है, लेकिन भगवान के नाम को जप करो, सब कुछ खत्म हो जाता है, सब कुछ नष्ट कर देता है भगवान का नाम। इसलिए श्री रूप गोस्वामी स्वयं कहते हैं, प्रारब्ध कर्म थे वितनैत कर्म, ये जितने प्रारब्ध कर्म को तुम्हारी नष्ट कर देता है हरिनाम। अब सिद्धार्थ महाराज का जानते हो, सिद्धार्थ महाराज जो आते हैं ना यहाँ पर, सिद्धार्थ महाराज भी यहाँ आते हैं, इनके गुरुदेव को 12 साल में मृत्यु बताया था इन ज्योतिष ने, इनको जो गुरुदेव भक्ति प्रमोद पूरी गोस्वामी महाराज, इनको ज्योतिष ने बताया 12 साल में तुम मरोगे, लेकिन इन्होंने प्रभुपाद को पास में आया, प्रभुपाद का शरण में आया, हरिनाम जप किया। जानते हो कितना दिन जीवित रहे? 102 साल जिंदा रहे। प्रभुपाद की भक्तों में इतने साल कोई भी जिंदा नहीं रहे, 102 साल तक जिंदा रहे, जो ज्योतिष ने 12 साल में जिनका मृत्यु बताया था। इसलिए अगर भगवान के नाम जप करेंगे ना, तुम्हारी अगर कोई भी प्रारब्ध कर्म होगा तुम्हारी, ये प्रभु का नाम सबके सब खत्म कर देता है। प्रभु का नाम में इतने शक्ति है, इतने शक्ति है। इसलिए बोले जो भगवान की जो नाम है, बोले नाम चिंता में, भगवान का नाम चिंता में, जो मांगो हरि नाम से, हरि नाम वही देता है। अगर हम सही सही अगर प्रभु का नाम को जप करते तो ठीक है ना। इसलिए नाम कैसे जप करनी चाहिए, महाप्रभु कहते नियम करके, ऐसे नहीं आज इच्छा हुआ कुछ माला तो जप कर लिया, कल इच्छा नहीं हुआ माला जहां का लटक रहा है, बाद में देखा चूहे उसमें घुस ले गए। नहीं नहीं नहीं, इसलिए पहले उठ करके क्या करो, हरिनाम कुछ हरिनाम जप करो, नियमित रूप में कुछ हरिनाम के जप करो, ठीक है ना। इसलिए हम किसको घर में रह रहे हैं पता है, कहाँ पर हम रह रहे हैं, और पता है कहाँ रह रहे हैं, कहाँ रह रहे हैं, हमारे माता जी तब यहाँ पर बैठी हुई, हमारे अनुगमन दीदी, ये ना ये दिन भर रसोई बनाती है, ये सवेरे जब बजती ना शाम को निकलती है, हाँ, और सवेरे उठ करके ठाकुर जी आरती करना, लेकिन जब मैं उठता हूँ ना, मैं देखता हूँ ये नीचे बैठी करके ये माला लेकर, पता नहीं माला लेकर के हरे कृष्ण जोर जोर से, कृष्ण कृष्ण हरे हरे,
हरे राम हरे राम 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 हरे हरे हैं, हमसे बाद में सोती हैं और दिन भर सेवा करती हैं। कोई वैष्णव आ जाए तो दिन रात वैष्णव सेवा में संपूर्ण जी, इनका जो कणकण में है ना, हाँ इनका जो घर में सब, इनका जो बेटी है शशिकला दीदी विजय, इनका जो परिवार है ना, पता नहीं इनका जो कण कण में, पता नहीं ये वैष्णव का जो सेवा, इनका जो बहू भी ऐसी अच्छी लगी है, इनकी जो कण कण में ना वैष्णव सेवा बैठा हुआ, दिन भर वैष्णव आ जाए ना, आंखों का पलक को बिछा देते हैं, आंखों का पलक का बिछा करके इतने वैष्णव सेवा ये करते हैं, इतने वैष्णव जीवन ही इनकी वैष्णव सेवा है। इसलिए इतने सेवा, हम तो थक जाते हैं, इतना इनका सेवा देख देख कर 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 नहीं देख देख कर थक जाते हैं, इतने सेवा ये, इतने ये सेवा करते हैं, इसलिए तभी तो इतने लोगों को जोड़ पाए ना, तभी तो इतने भक्तों को इन्होंने जोड़े कैसे, केवल वैष्णव सेवा से। और गुरु जी इनके घर में, गुरु जी आकर रहते थे, हाँ गुरु जी इनके घर में आते का करके, गुरु जी इनके घर में रहते थे, इतने सेवा, जब गुरु जी की रेस्ट लेने का समय होता था ना, इनके घर में आकर ग्रंथ लिखते थे और रेस्ट लेते थे, भजन करते थे, इसलिए इतने सेवा की है। इसलिए क्या करनी चाहिए, जो हरिनाम गुरुदेव ने दिया है, पहले भगवान का नाम, सवेरे उठ करके अपना तिलक लगाओ, ठीक है, क्या करना पहले तिलक लगाओ, ये नहीं करना यार कि तिलक का क्या जरूरत, नहीं तिलक लगानी चाहिए, अगर ऑफिस में भी जाती हो उसका हल्का करके तिलक लो, ज्यादा डीप मत लो, हल्का करके तिलक लो, क्योंकि जो तिलक है कितना शुद्ध भक्त चरण रेणु भजन अनुकूला, भक्त सेवा परम सिद्धि प्रेम लति करमोला, शुद्ध भक्त चरण रेणु भजन अनुकूला, शुद्ध भक्तों का जो सेवा और जो तिलक है क्या है, शुद्ध भक्त चरण रेणु भजन अनुकूल, भजन के अनुकूल है, हैं, इसलिए तिलक जरूर लगाना, ठीक है, ये डिले नहीं रखना, जरूर तिलक लगाना। और जो 12 जगह पर लगाते हैं ये भगवान का 12 नाम, ये तिलक नहीं ये कवच है, 12 जगह पर लगाते हैं ना भगवान का 12 नाम है, माँ जसोमती कृष्ण को रोज ये तिलक लगाया करते थे, आपका बात छोड़ दो, भगवान राम को देखो, हनुमान जी को देखो, कृष्ण को देखो, नारायण को देखो, भगवान भी ये तिलक लगाते हैं, हैं? ये तिलक भगवान भी लगाती है, गोपियों से चरण धुली है, इसको लगाने से भगवान की भक्ति आती है हृदय में, ठीक है ना, सबको रोज तिलक, पहले तिलक लगाना, ठीक है, यही असली श्रृंगार है हमारी, यही असली श्रृंगार है हमारी, इसलिए तिलक लगाना। और कुछ माला, इसमें माला में खुश नंबर रख लेना, इतना माला रोज हम जप कर लेंगे, जितना आसानी से तुम कर पाते हो, माला कभी भूखा नहीं रहनी चाहिए, क्या नहीं रहनी चाहिए, भूखा, भूखा मतलब क्या, ये कृष्ण स्वयं गुरुदेव माला नहीं दिए, हमें चिंता में नहीं दिया, कभी भी ये माला ऐसे नहीं हुआ हमने आज माला ही नहीं जप की, नहीं, सारा दुनिया, दुनिया की जितने ब्रह्मांड का तुम्हारे जितने, जिस काम को तुम जितने इंपोर्टेंट मानते हो वो इंपोर्टेंट नहीं है, नहीं है वो पढ़ना हमारी, मरते समय शरीर यही छूटेगी और राम नाम सत्य है, गोपाल नाम सत्य करते करते ले जाएंगे, और सब कोई बात झूठा है, ये बोलते हैं ना हमारे भारत में, जब कंधे पर ले जा राम नाम सत्य है, गोपाल नाम सत्य है, सत्य बोल गते हैं, सब कोई बात झूठा, अंतिम समय यही बोल कर ले जाएंगे, जितने प्रभु का नाम लिया वही जा रहा है, और जो जो दुनिया के लिए किया तुमने झूठा में बिताया, पत्नी दरवाजा तक तुम्हारे साथ में जाएगी, परिवार शमशान तक जाएंगे, वहां से आगे कोई जाने वाला नहीं, केवल भगवान के नाम जाएगी। अब ये बेटी भजन गा रही थी ना, पायो जी मैंने राम रतन धन पायो, बस तू अमोलक दी मेरे सदा गुरु, कृपा करे के अपनायो, पायो जी मैंने राम रतन धन पायो, बोल रहे ना पायो जी मैंने राम रतन धन पायो, क्या पाया जीवन में, बोले जितने प्रभु का भजन किया, बोले चोर नहीं लेवे लूटे नहीं जावे, दीन दीन बढ़त सवाय, जिसको चोर नहीं ले सकते, लूटने वाले नहीं, फूटने वाले नहीं, जो संपत्ति केवल बढ़ने वाली है, और जगत का जितने संपत्ति दुकान मकान सब यही रहे। देखो एक समय, ध्यान देखो सुनो, एक समय हमारे भारत में जो कोई व्यक्ति मरते है ना कंधे पर ले जाते हैं,
राम नाम सत्य करते करते किसी घर में एक छोटा बच्ची थी, कोई छोटा बालक था। इतने में वो छोटा बालक ने उसको पिताजी को प्रश्न करता है, बोले पिताजी ये सब क्या बोल रहे हैं? बोले बेटा ये बोल रहे राम नाम सत्य है, गोपाल नाम सत्य है, सत्य बोलो गत्य है, सब परिवार झूठा है। बोले पिताजी सबके सब तो बोल रहे हैं, लेकिन वो जो जिसको लेटा करके ले जा रहे हैं कंधे के ऊपर में, जिसको लेटा करके ले जा रहे हैं, ए बात मत करो, हरे कृष्ण, ए इसलिए बोले सब जाओ तुम लोग, इसलिए सबके सब तो बोल रहे हैं, हैं सबके सब बोल रहे हैं, लेकिन जिसको कंधे पर लेटा करके ले जा रहे वो क्यों नहीं बोल रहा? बोले बेटा वो तो मरा हुआ है। वो कौन है? ध्यान देकर सुनो कितने महत्वपूर्ण बात है। बोले वो तो मरा हुआ है ना। बोले पिताजी इसका मतलब है जो मरा हुआ व्यक्ति वही तो बोले राम नाम नहीं बोलता, और जो जिंदे व्यक्ति वही बोलते। बोले हाँ बेटा जो जिंदे है वही राम का नाम लेते हैं, जो मरे हुए व्यक्ति नहीं लेते हैं। मतलब जो है जो मरे हुए व्यक्ति ही प्रभु का नाम नहीं लेते हैं, जो जिंदे हुए व्यक्ति वही केवल भगवान की नाम कर लेते हैं। पिताजी आँख खुल गए, पिताजी की आँख खुल गई है, हाँ इसलिए समझ रहे हाँ क्या नहीं समझा? अजय बोलो तो क्या बोल रहा है? मैंने बोला तुम बोलो, इंग्लिश में बोलो तुम बोलो ना, इंग्लिश में बोला। अरे बोलो तुम, जो मैंने क्या बताया बोलो, जो हिंदी में बोला वो इंग्लिश में वो शब्द ही बताते हैं। जो मरा हुआ है वो ही बोलता है, और जो नहीं बोलता है नहीं बोलता। जॉन जॉन दी खैन दी ग्रोथ इज कवर्ड दी रिसिटेर जो जो लाभ दो खैन दी लाइफ दी दी हैव द मोगलिटी टू रिसिटेर दैट वाज दैट ओ समझ गया बोला नहीं इसलिए बोले नाम चिंतामणि, मतलब भगवान का जो नाम है ये चिंतामणि है। जो मांगोगे भगवान का नाम तुम्हें वही प्रदान करेगा भगवान का नाम। इसलिए उसका एक अर्थ सुने हैं उसमें ये श्लोक में, फिर कहते नाम क्या है? चैतन्य रस विग्रह, ये पूर्ण है, शुद्ध है, नित्य मुक्त अविरत। कहते भगवान इस एक श्लोक में हरिनाम करने से हरिनाम का क्या महिमा, उसमें आठ लक्षण बताया। हरिनाम करने से क्या मिलता है उसमें आठ उन्होंने बात बताए। इसलिए फिर हम कल सुनेंगे इसका जो जो पाठ है, और जो सात लाभ हम कल सुनेंगे, ठीक है? इसलिए आज रात हो गया ना, टाइम हो गया ना अजय जी? जी हाँ ठीक है। इसलिए फिर इसको जहाँ पर कल प्रोग्राम कहाँ पर है, कल प्रोग्राम कहाँ? प्रोग्राम श्यामा प्रिया, श्यामा प्रिया घर में, ठीक है, उसके घर में फिर सुनेंगे, ठीक है? हाँ ठीक है। बोले हरिनाम संकीर्तन की, बोले श्री सच्चिदानंदन गौर हरि की, गौर प्रेमानंदे हरि हरि बोल हरे कृष्ण श्री राम महाराज की जय। देव की हरे कृष्ण। ओ क्या नाम दीदी? जगत जगत मोहिनी दीदी, इधर आ जा जगत मोहिनी। ए जगत मोहिनी कहाँ अंदर में घुस जाती हो, इधर आ जा। हाँ इन तथा वाला जल्दी आ जाओ, भागते भागते और देखो और देखो थोड़ा जगत मैंने दीदी की बढ़िया फोटो ले लेना, इधर आके बैठ जा। हरे कृष्ण हरे